ज़कारिया साहब, यही आपकी खुफिया जगह है? हाँ बेटे, ये हाईएस्ट पॉइंट पर बना स्कीइंग एली है। दूसरी खास बात यह है कि यहाँ अंडरग्राउंड रेलवे स्टेशन है और टूरिस्ट स्पॉट होने की वजह से किसी को कोई शक भी नहीं होता है और हमारा सामान सेफ एंड साउंड रहता है। इसाक साहब, जनाब, कुछ ही रोज में बम के बाकी के पार्ट्स मिल जाएंगे, लेकिन आप मुझे ये बताइए, आप उसे लॉन्च कैसे करेंगे? अपने हाथों से फेंकेंगे? आप भी खूब मजाक करते हैं हमारे साथ। गैर मुल्कों में हमारे बहुत सारे ऐसे दोस्त हैं जिनके पास लॉन्चिंग पैड के पार्ट्स हैं। उन लोगों से हम पार्ट्स ले लेंगे और पाकिस्तान में जाकर असेंबल कर लेंगे। इसमें वो तो ठीक है, लेकिन इसका केवी ऑफ मोटर क्या है, पेलोड एरिया क्या है, फ्यूल गेज क्या है? अरे भाई, ये सब जानना बहुत जरूरी है। अगर ये सब हमारे पार्ट्स के साथ मैच नहीं हुए तो वाहिद बिल्कुल ठीक कह रहा है, ये सही सलाह है। एब्सोल्युटली राइट। इसहाक साहब, बताइए इन्हें। कनेक्टिंग। ओके। Alert Interpol immediately. हेलो मिस्टर अब्दुल कतार। हेलो मिस्टर अब्दुल कतार। सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम। By the way, Mr. Abdul Qatar, would you please let me know the KVA of the rocket motor? The KVA of the rocket motor is 1600. Please inform the Palestinian government about this immediately. Yes, ma'am. Tell me, Mr. Sherwani, what will be the gauge of the outer body of the parts of the rocket launcher you are sending? It is 2.3 with the resistance power to air, 800 kilometers per hour, and also have a very smooth inner body for nuke. Thank you, Mr. Sherwani. अस्सलाम वालेकुम इसाक साहब, मैं अब्दुल्ला बोल This रहा is an हूँ। emergency. पुलिस को मुजाहिद वासिम वासिम की बारी एयरपोर्ट पर मिली है। उसके पास एक सेल फोन मिला है जिस पर एक मैसेज लिखा हुआ है सर। सर, मिस्टर वाहिद जो है वो ACL के न्यूक्लियर साइंटिस्ट नहीं है। वो इंडियन स्पाई अजय चक्रवर्ती है। I repeat, मिस्टर वाहिद जो है वो ACL के न्यूक्लियर साइंटिस्ट नहीं है, वो इंडियन स्पाई अजय चक्रवर्ती है। हाँ तो अब्दुल्ला साहब, हमारे वाहिद साहब इसके पेलोड के बारे में जानना चाहते हैं। कमीने हिंदुस्तानी जासूस गया जहन्नुम में। What the hell have you done? न्यूक्लियर बॉम्ब का सामान यहां से निकालो और हेलीकॉप्टर पे लोड करो। अरे ये कहां से आ गए? My God, soldiers, forget the helicopters. ट्रेन से निकलते हैं। चलो चलो, ट्रेन का रूट लो। चलो। चलो जल्दी आ जाओ, सारे बॉक्सेस लेकर आओ। Come on fast, प्लेटफॉर्म की तरफ। Take your positions. संभल के। Stop! If anyone moves, I will kill everybody! Run in! Take over the train! Keep your head down. Keep your head down. Move aside. Keep your head down. Hey, jump, come on, you got that side. Go there, Fatima.
Papa, please. Shine! Shine! आजा दोर्जी. Go on, let's follow them. Go on. इधर ही संभल के गोरों को हिंदुस्तानियों से अलग कर दो. चलो इस तरफ, चलो, come on. Get up. Get up. Go. शाइन, तुम यहाँ कैसे आई? What the hell is going on here, Papa? ये सब क्या हो रहा है? ये सब वाहिद का कसूर है. वो गद्दार है, हिंदुस्तान सरकार का एजेंट है, हम सब का दुश्मन है. दुश्मन वाहिद नहीं, दुश्मन तो आप हैं, इंसानियत के. शाइन बेटी, नहीं, ये तुम क्या कह रही हो? तुम हमें गलत समझ रही हो बेटी. ये कश्मीर की आजादी के लिए हमारा जिहाद है, हिंदुस्तानी सरकार की धोखेबाजी और नाइंसाफी के खिलाफ. बकवास, सब बकवास. अरे शर्म आनी चाहिए आप लोगों को अपने आप को मुसलमान कहते हुए. आप जैसे चंद गिरे हुए मुसलमानों की वजह से दुनिया भर के मुसलमानों को शर्मिंदगी उठानी पड़ती है. लोग उन्हें कोसते हैं, शक की निगाहों से देखते हैं. अरे मैं पूछती हूँ आपसे, सरे आप बेगुनाहों को मार डालना ये कहाँ का जिहाद है? अरे जिहाद का मतलब कब समझोगे आप लोग? जिहाद का मतलब होता है अपने अंदर के शैतान को मारना. टू किल द डेविल इन यू, डैड. बकवास बंद करो. जकरिया, चुप कराओ अपनी बेटी को, वरना हलक से जबान खींच के रख दूंगा. आप ठीक तो है ना सर? हाँ दौड़जी, बोलो. इन्होंने ट्रेन हाईजैक कर ली है सर. और सारे यात्रियों को हॉस्टेजेस बना लिया है सर. क्या? मैं भी आ रहा हूँ. इशाक, you're dead. पापा अभी भी वक्त है, प्लीज जकरिया सरेंडर साहब, कर आपकी दीजिए. पापा बेटी प्लीज. बहुत बकवास कर रही है. शाइन बच्ची है, नादान है, मैं उसे समझाता हूँ. Hold your fire, stay ground. Targets are not visible. Repeat, targets are not visible. They have our nuke parts, don't let them go. Be advised, the terrorists are using the hostages as a shield. Try to aim them, shoot them down. नहीं सर, उन्हें एम करना पॉसिबल नहीं है. उन्होंने अपने आप को लोगों के पीछे कवर कर रखा है. I want to talk to Isaac Khan. Okay, I'll connect you to the train telephone. Isaac Khan! देखो अपने चारों तरफ, हर तरफ से घिर चुके हो तुम. तुम क्या समझते हो कि तुम यहाँ से बच के निकल पाओगे? कभी नहीं इसाक. जिल्लत की मौत मारे जाओगे. No! Don't shoot innocent people! अभी तो तुम्हारा एक आदमी मरा है और तुम बिलबिला उठे हो. हम तुम्हारे सारे आदमी मार सकते हैं क्योंकि हमारे पास रेडियो एक्टिव केमिकल्स हैं. हम रेडिएशन फैला सकते हैं. इसाक खान, तुम क्या चाहते हो? We want free passage. Let me speak. Not possible, not possible. We can't give you free passage. Listen to me. This is Zakaria. We have no enmity with the people of Canada. Our struggle is against the oppression of the Indian government in Kashmir. Mr. Kapoor, मासूम लोगों को रेडिएशन से बचाने के लिए हमारी मांगों को मान लो. Shine. मैं सिचुएशन संभालने की कोशिश कर रहा हूँ. Please shine. From the next station, we need a bus to take us to the nearest airport. और फिर एक plane हमारे safe passage के लिए. Do you accept our demand? No, we cannot. Okay then. For time being, we have to abort the mission, sir. No, sir, we can't abort, sir. This is my country, my people. I cannot see them die. Mr. Ishak, give us some time to talk to higher authority. We'll get back to you soon. But don't follow us. Abort! Abort! खुदा कुछ कर.
new part. He's going to cause us problems again. Soon you will see what an Indian can do. शाइन बेटी, कोई है जो मेरी बेटी की जान बचा सकता है? तो वाहिद को कहते ना पापा कि उसने जो किया सही किया। बेटी, मुझे छोड़ के मत जाओ। शाइन, शाइन, शाइन। मुझे माफ कर देना शाइन। You bloody officers! You cheaters! You scoundrels! You can't cheat me! I still have 100 hostages with me! I will kill them one by one! तो फिर मारते क्यों नहीं? तुम सिर्फ मर्सनरीज को पैसे देकर इन गोरों को मार सकते हो, खुद छू भी नहीं सकते क्योंकि तुम्हारा मुल्क इन गोरों की जेबों में गिरवी है। और ये बेवकूफ गोरे डर गए, इतना भी नहीं समझ पाए कि जिन जिन को तुमने मारा वो सब हिंदुस्तानी थे। और तू भी तो हिंदुस्तानी है। ए, मारो इसे। सब ट्रेन से बाहर निकलो, चलो जल्दी जल्दी, सब निकलो, ट्रेन से बाहर निकलो, चलो जल्दी। हरी अप, हरी अप, हरी अप, गेट ऑफ द ट्रेन। मौलाना किधर गया? या अल्लाह! माफ कर दो, माफ कर दो। माफ कर दूं साले कमीने। ये गलती करे वो अनजान, दो गलती करे वो शैतान, जो गलतियों पे गलतियां करे वो पाकिस्तान, और जो हर गलती को माफ करे वो अपना हिंदुस्तान। लेकिन अब हिंदुस्तान ने गलतियों को माफ करना बंद कर दिया है।
जय हिंद। इदरीस इस बार तू बचेगा नहीं। मैं तो मरूंगा ही, लेकिन तुझे भी साथ मार डालूंगा। तू खुद कुर्बानी देगा? नहीं, तू लोगों को मजहब के नाम पर बेवकूफ बना सकता है, जन्नत का वास्ता देकर उनसे कुर्बानियां तो करवा सकता है, लेकिन खुद कुर्बान नहीं होगा, क्योंकि तू जानता है कि इस तरह जन्नत नहीं मिलती। किस मजहब में लिखा है कि खुद की खुशी के लिए किसी और की जान ली जाए? बकवास बंद कर। मैं सर पे कफन बांध के निकला हूं। मैं तुझे कफन भी नसीब होने नहीं दूंगा। मैं इसे तोड़ दूंगा। तू नहीं जानता, मुझे तूफानों से खेलने की आदत है। तू खेलता होगा तूफानों से, हमने तो तूफान पाले हैं। जो डरते हैं सो मरते हैं, हम मरकर जीने वाले हैं।